Good morning, my lovely kids. I hope you are all good. Today I am again in front of you, my lovely kids. Today we will discuss the sound of birds. Okay, students. You know that na birds fly in the sky. आपने जीके के पेज में भी birds नेम किए हुए हैं. बट ये हमारा EVS का वर्क है, ओरल वर्क. इसका आपने ओरल ही प्रैक्टिस करनी है. सिलेबस के अंदर हमने ईवीएस का अलग से टॉपिक साउंड ऑफ बर्ड्स का मेंशन किया हुआ है, वहीं से आपने इसकी ओरल ही प्रैक्टिस करनी है. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लेट अस स्टार्ट. व्हाट इज दिस? व्हाट इज दिस? दिस इज द पिक्चर ऑफ क्रो. दिस इज द पिक्चर ऑफ क्रो. क्रो को हिंदी में क्या कहते हैं? कौवा. कौवे की साउंड क्या होती है? कौवा कैसी आवाज निकालता है पता है आपको? सबको पता है, लेकिन फिर भी चलो मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ. कौवा कैसे साउंड करता है? सी केयरफुली. काऊ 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 काऊ. ओके. नाउ नेक्स्ट, स्पैरो. व्हाट इज दिस? दिस इज अ स्पैरो. स्पैरो है ना ये. मॉर्निंग में भी आप जब वॉक पे जाते हो, इवनिंग में भी वॉक पे जाते हो, स्पैरो स्काई में अपनी साउंड निकालती है. आप सबने सुना हुआ है. कैसे साउंड निकालती है? See carefully. Chee chee, chee chee. Okay. Now next, what is this? This is a picture of duck. ये आप सभी जानते हो, हमारे स्कूल में भी है ना डक्स, आपने देखी हुई हैं. डक्स स्विम इन द वाटर. स्कूल में भी आप देखते हो ना डक्स वाटर के अंदर ज्यादा रहती हैं. What's the sound of duck? डक की क्या साउंड होती है? आती है आपको? चलो मैं आपको बताती हूँ. क्वैक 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 क्वैक. ठीक है, ये है डक की साउंड. नाउ नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? दिस इज अ पिक्चर ऑफ हैन. दिस इज अ पिक्चर ऑफ हैन. हैन की क्या साउंड होती है? सी केयरफुली. लिसन. कुकड़ुकड़ू कुकड़ुकड़ू. किसकी साउंड है ये? हैन की. ओके स्टूडेंट्स, आई होप you understand this topic and like this video. Bye. Thank you.